अरे मेरे देखने का नजरिया बड़ा है, तू देख नहीं पाएगी मेरे जीतने का जश्न और अपनी हार की गर्मी सेक नहीं पाएगी। और बेटा हीरे जैसा लड़का गवा दिया तूने, चल कोई ना, मेरे जैसा पूरी दुनिया में ढूंढ नहीं पाएगी। और इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता है, मेरी फोटो देखकर तेरा दिल लाइक करे बिना रह नहीं पाता है। और मुझे छोड़ दिया तो तू अपना देख, क्योंकि मेरा तो पबजी से सर जाता है। बहुत पाप किए हैं पर कभी लड़की को छेड़ने के लिए रास्ते में नहीं खड़ता। तू साथ तो रहती, तेरे पीछे सबसे लड़ता। और क्या मैं अकेला हूँ तो सैड स्टेटस लगाऊंगा? अरे मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता।